देख रहे गत्ता, इसमें निकॉन D3500 DSLR कैमरा है इसमें। अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है अमर मिश्रा और आप देख रहे हैं टेक्निकल विद फन यूट्यूब चैनल को। ये जो देख रहे हैं गत्ता, इसमें निकॉन D3500 DSLR कैमरा है इसमें। अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। जो बिग बिलियन डे चला था फ्लिपकार्ट का, उसी समय मैं ऑर्डर किया था और ये कैमरा हमें पड़ा था 22,499 रुपये का, जो बिग बिलियन डे की वजह से डिस्काउंट चल रहा था। लेकिन प्रेजेंट टाइम में इस कैमरे का रेट 28,000 रुपया हो चुका है। तो चलिए अब इसका हम अनबॉक्सिंग करते हैं और दिखाते हैं इसमें क्या क्या आपको मिलेगा। अगर आप कैमरा ऑर्डर करते हैं तो आपको मालूम चल जाएगा कि डब्बे में आपको क्या क्या मिलेगा। तो चलिए इसको हम खोलते हैं पैकेट को। इस पैकेट को हम पहले से ही खोल के देख चुके हैं, लेकिन हम फिर भी आपको दिखा देंगे। हम तो देख लिए इसमें क्या क्या है, लेकिन आपको भी हम दिखाते हैं इसमें क्या क्या है। तो सबसे पहले आपको मिलेगा इसमें एक बैग, जो कैमरा को रखने के लिए बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का बैग है। और इसके अंदर आपको मिलेगा बैग का डोरी, जो बैग को लगा के इसमें कैमरा रख के कंधे में टांग के इसको आसानी से चल सकते हैं। नेक्स्ट, इस बैग को हम साइड में रखते हैं। उसके बाद से देखते हैं क्या है इसमें। उसके बाद से आपको मिलेगा इनवॉइस बिल वाला कि कितने का है। उसके बाद से आपको मिलेगा इसमें 16 GB का इन मेमोरी कार्ड, जो इस कैमरे के साथ फ्री रहेगा। और एक गत्ता खाली। उसके बाद से आपको इसमें कुछ प्रेम पत्र मिलेगा, जो से आप लोग पढ़ के कैमरा के बारे में जान सकते हैं कि क्या कैसे चलेगा, कैमरा सेटिंग क्या है टोटल, लेकिन इसको कोई पढ़ता नहीं है। उसके बाद से मिलेगा बैटरी, जो कैमरे में लगाने के लिए, और बैटरी का चार्जर। उसके बाद से मिलेगा एक लेंस, और लेंस की तरफ दोनों तरफ ढक्कन है, जो लेंस को सेफ्टी से रखा गया। इसको निकालने के लिए आप ऐसे निकालेंगे तो देखिए लेंस निकल जाएगा, ढक्कन इसका। फिर इसको बैठा दीजिएगा और इसको ऐसे निकाल दीजिएगा। ये जो लेंस है 18-55 mm का लेंस है, जो कि DSLR के लिए काफ़ी अच्छा नहीं माना जाता है। और इसके अंदर रहा एक कैमरा, ये रहा कैमरा, देख लीजिए, निकॉन D3500। इसके ऊपर भी एक ढक्कन है, बाकी इसके अंदर और कुछ नहीं मिलने वाला है। अभी मैं आपको इसका कुछ क्वालिटी दिखा देता हूँ, आप लोग देख लीजिएगा कैमरे पे, मतलब वीडियो में ही देख लीजिएगा। अभी आपको क्वालिटी दिखाई देगा। इसको लेंस को लगाने के लिए आपको इसको ढक्कन को हल्का सा खोलना पड़ेगा, और इसको हल्का सा घुमा के, ये देखिए लेंस बैठ गया। उसके बाद से चलिए एक फ़ोटो क्लिक करते हैं, दिखाते हैं आपको। मेमोरी कार्ड लगा ले, बिना मेमोरी कार्ड का फ़ोटो नहीं खींच सकते हैं, क्योंकि बिना मेमोरी कार्ड का फ़ोटो नहीं आएगा। इससे लेंस, आपका लेंस निकल जाएगा, देख लीजिए। अगर आपको ये अनबॉक्सिंग अच्छा लगा और कैमरा निकॉन D3500 का, तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। घंटी वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि हम कोई सा भी अनबॉक्सिंग से रिलेटेड और यूट्यूब टिप्स एंड ट्रिक्स से रिलेटेड वीडियो डाले तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन जाए और आप लोग वीडियो देख लें। क्योंकि मेरा सेकंड वीडियो है, उसके बाद से मैं इस चैनल पे लगातार अनबॉक्सिंग लाऊंगा, कुछ गिव अवे करने वाला हूँ, शुरू का चैनल है। उसके बाद से मैं यूट्यूब से रिलेटेड कोई भी जानकारी होगी, न्यूज़ होगी,
तो उसको देता रहूँगा। और प्लीज़ आप हमारे चैनल को सपोर्ट करिए, चैनल को लाइक करिए, आगे बताइएगा मैं किस चीज़ का अनबॉक्सिंग करूँ। ठीक है, चलिए जय हिंद, वंदे मातरम।